माता पिता ने जब जन्म दिया तब से तो मैं जैनी बनी गया। भगवान आदिनाथ और महावीर विरासत में ही मिल गए, परंतु जैसे इंसान बनने की प्रक्रिया शुरू हुई तब मेरे ध्यान में ये आया कि भगवान और इंसान के बीच में एक दैवत भी होना चाहिए, और उस दैवत की जब खोज में था तो गांधी जी मेरे सामने आए, और मैं मानता हूँ कि मेरे जीवन ...500 एकड़ के शांत प्रदूषण रहित हरे भरे आम निकुजों से लड़े मनोहरी लैंडस्केप युक्त जैन पहाड़ियों पर जोधपुर के लाल बालुया पत्थर से निर्माण किया गया भव्य स्मारक गांधी तीर्थ है। मानवता को समर्पित ये अलौकिक स्मारक कलाकृति का उत्कृष्ट नमूना दर्शाता है। भवन के निर्माण में करीब 700 से ज्यादा राजगीर और शिल्पकार की खुद की मेहनत ने इसे महज 16 महीने और 20 दिन में साकार किया है। सदियों तक टिकाऊ ये भवन 8.5 रिक्टर स्केल तक के भूकंप को प्रतिरोध कर सकता है। भवन के निर्माण के दौरान से ही पर्यावरण के संरक्षण का नजरियाना रखा गया है, इसलिए गांधी तीर्थ को ग्रीन बिल्डिंग के मानक पूरे करने के लिए गृहा ने 5 स्टार तथा लीड ने प्लैटिनम रेटिंग से पुरस्कृत किया है। इसके अलावा इस इमारत को 2 राष्ट्रीय पुरस्कार भी प्राप्त है। इस परिसर के पर्यावरण संरक्षण के लिए ISO 18001:2004 एवं सुरक्षा पर्यावरण प्रणाली के लिए ISO 18001:2007 से पुरस्कृत किया है। I think it was a beautiful journey and it was a self-revealing thought. Bade Bahu had briefed us in one single line beautifully saying that I want to showcase Gandhi in the most humane manner and showcase all that he did in the most straightforward manner. So this was a start point for us. Through our research and through background information, we could also understand through Gandhi's his own life and his experiments with life and truth that he always wanted to be shown in the most human, ordinary, simplistic manner. So that was a start point for us in terms of what this museum should unfold and not create a Mahatma right at the start. So this was the beginning in terms of our thought process, our conceptual process, our research process. So this was actually the start point which had driven us. And you'll see many installation, many stories unfolding through this museum, always showcasing Gandhi as an individual, an ordinary, down-to-earth man. So this was the start point for us in terms of how we started our conceptual process. One, it is around 75,000 square feet of built-up space, which is a mammoth area. And secondly, the location is in Jalgaon. And there were vendors and artists who were working in Calcutta, in Delhi, in Pune, in Bombay, and some down south. To coordinate all of them, that is one task. But inside, in here, in the studio at Locus Design, there were around 20 odd people working. So there were researchers, there were content curators, there were people who were doing the copy, there were graphic designers, there were museum spatial designers or exhibit designers who are also architects. So all of these people were churning out ideas sitting here. There was another set of team who was stationed at GRF in Jalgaon. And these people were coordinating with the GRF team, Bade Bhau, and several other vendors who were associated there. There were also a lot of local artists we had engaged. This being a project that we thought that it is important, and of course being a Gandhian project, how best can we employ local talent? So this was also an agenda. So in total, there were around 1,200 people working. We had a very clear kind of a brief from Bade Bhau that
he had read and he had made sure everybody involved with the project had read the experiments with truth. And his point was that Gandhiji at his time was a wonderful communicator. He could influence this entire large nation and all around the world to kind of have this impetus towards our freedom movement. That kind of an effect will come when we are again able to tell the story in a way which is relevant to our large audiences, which are completely youth. India is made up of young people right now. And to pass on that torch of ideas, we need to be able to tell this to them in their language. So there is a wonderful mix in this museum of traditional mediums, of things which hold on to the value of Gandhism. At the same time, bring it together with technology and language which the youth understand, not only in India but across the world. So that was the universal language and approach that we wanted to have in this museum. The challenges were multifold. One, to get such a powerful person's story, powerful in terms of stature, into the most succinct, most simplistic manner which an ordinary person could understand is the first challenge that one is looking at. Secondly, it's a very popularly known subject to everybody. So how do you present it in the most immersive, most engaging manner was another challenge that one had. Third was in terms of time. So we were given 4 months to complete this project from research till execution and handover. So we had virtually no time left to understand in depth, get those stories in the most simplistic manner, engaging manner, immersive manner into these sets. These three are the most popular and the most engaging of the lot in terms of the museum. Architectural drushti se dekha jaye to ek bahut hi aakarshak और इम्पॉर्टेंट चीज़ यह है कि यह ग्रीन बिल्डिंग है। आज भारत में ग्रीन बिल्डिंग में म्यूज़ियम के तौर पे ये मेरे हिसाब से ये पहली ही बिल्डिंग होगी। आर्किटेक्चर के स्टूडेंट्स लोग इसको वो दृष्टि से देखने और परखने तो आते ही है, और साथ में हमने यहाँ जो पर्यावरण की जो सुरक्षा की है, तो वो पर्यावरण की सुरक्षा हमें गांधी जी के पास लेके जाती है। उस वातावरण में जब कोई विजिटर्स आते हैं या टूरिस्ट आता है, तो उसको इस चीज़ का एहसास तो होता ही है, और साथ में गांधी जी के वैल्यूज़ के लिए हमने इतना बड़ा 81,000 स्क्वायर फीट का ये मॉन्यूमेंट खड़ा किया है। इसमें 30 खंड है। इस हर एक खंड में अलग अलग कला के दृष्टि से, किधर म्यूरल्स है, पेंटिंग्स है, एनिमेशंस है, 3D मैपिंग है, वीडियो फिल्म्स है, 2D एनिमेशंस है, इस तरह से अलग अलग टेक्नोलॉजी यूज़ की हर सेक्शन में, ताकि विजिटर्स को बोर नहीं होना चाहिए। और जो मैसेज है हमको गांधी जी के बारे में, वो भी सटीक होना चाहिए। उस हिसाब से हमने इसमें बहुत सारे उस तरह से क्या बोलते प्रिकॉशंस ली हुई है। गांधी जी सत्य, अहिंसा और अपरिग्रह के पुजारी थे। पुजारी क्यों, मैं तो कहूँगा प्रतीक थे। उनके समग्र जीवन को किसी एक इमारत में, किसी एक देश में, किसी एक समाज में बांध के रखना तो नामुमकिन है। परंतु इस भवन का जो निर्माण किया गया, गांधी खोज का निर्माण किया गया, साथ में जो दूसरी गतिविधियां उसके साथ में लगाई गई, वो आपके लिए लोकार्पण हो चुकी है।
मैं ऐसा मानता हूँ कि संस्कार करने नहीं पड़ते, संस्कार हुआ करते हैं वातावरण में से। इसलिए वो वातावरण निर्माण करने की आवश्यकता है और वो वातावरण निर्माण करने की कोशिश करने के पीछे ये गांधी तीर्थ की भूमिका है। उसके लिए गांधी तीर्थ उपस्थित हुआ, प्रस्तापित हुआ। ये पर्यटन क्षेत्र से भी तीर्थ क्षेत्र से जुड़ा हुआ पर्यटन क्षेत्र है। यहाँ पर्यटक कम जाएंगे, यात्रिक ज़्यादा जाएंगे ऐसा मैं मानता हूँ, क्योंकि भूमिका यात्रिक की होगी तो फिर गांधी को समझना आसान है। दूसरा, आपने देखा होगा कि आज की पीढ़ी में पढ़ने लिखने के बदौलत देखने की वृत्ति ज़्यादा है। आप फिर सारी चीज़ें ले लीजिए, इसलिए देखने से एक जो परिणाम मन पर होता है वो बहुत दीर्घकालीन होता है। इसलिए इसको आप म्यूजियम भी अगर कहेंगे तो ये म्यूजियम बाकी म्यूजियम सरी की चित्रावली नहीं है। इसमें जिंदा गांधी को दिखाने की कोशिश है। गांधी ने जो सहा वो उपस्थित हो, आपके सामने आए, ये कोशिश है। इसके परिणाम दीर्घकालीन होते हैं, होते रहेंगे, ये इसके पीछे की हमारी भावना है और इसी भावना से इसको हमने खड़ा किया और नाम भी इसका हमने तीर्थ दिया, हमने गांधी तीर्थ कहा। पुराना बहुत अच्छा वाक्य है कि जीवन के बारे में लिखा है कि बह गए से वो गंगा है और रह गया वो तीर्थ है। तो गांधी के जीवन तो हमने जान लिया, भाव हुआ, अब जीवन में से जो बचा है वो जो तीर्थ है गांधी के विचारों का, उसके कार्य का, उसको जानने के लिए इस गांधी तीर्थ को हमने आपके सामने प्रस्तुत किया है और यही हमारी इसके पीछे की भूमिका है। मैं चाहूँगा कि जो भी कुछ यहाँ बताया गया है, दिखाया गया है, उसका आप अनुभव कीजिए। ये सिर्फ देखने की चीज़ नहीं, अनुभव करने की चीज़ है। और अनुभव के बाद में जो भी आप इसका कर सकते हैं, जितना भी आपके जीवन में इसको उतार सकते हैं, उतारने की कोशिश कीजिए। बस यदि आप में कुछ हिस्सा भी आ चुका तो इस भवन के निर्माण करने का, इस गांधी तीर्थ का जो उद्देश्य था वो सफल हुआ ऐसा मैं मानूंगा। गांधी जी तो एक महान आत्मा थे, सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, सर्वोदय, इसके वो पुजारी थे। आगे जाकर तो उसके वो दूत बन गए। आज के अपने समाज को यदि किसकी ज़रूरत है तो इन्हीं विषयों की, इन्हीं तत्वों की ज़रूरत है। अपने छोटे हो, बड़े हो, अपने बहुत गरीब हो, श्रीमंत हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। गांधी जी का संदेश सबों के लिए है और ये संदेश मूर्त स्वरूप में यहाँ देखने का आनंद मैंने तो बहुत बार लिया, आप भी उसको लेने वाले हैं। ये एक कोई सिनेमा नहीं, एक मंदिर है और इस मंदिर में पुजारी बनकर यदि आप इसको देखेंगे तो मुझे ज़रूर लगता है कि आप भी यहाँ से कुछ न कुछ तो लेके जाएंगे। मित्रों, सभी के लिए इसमें एक संदेश है, आपके जीवन में उसका आप अनुभव करें, उसको उतारें, यही मेरा आपसे अनुवेदन है।
The first section starts with his early childhood experiences. For someone of this age and time, it's difficult to understand his environment and what he grew up around. There is a wonderful nostalgic tinge to his memories when he writes about it in his book. So what we wanted to do is that not only talk about what were his main influences, but give them a glimpse of the kind of context that he was from. To give him a feel of his environment and the people around him, because when you grow up, there are these subtle things which affect you, which you do not realize at that time. But it's in hindsight that you realize them, which is what happened with Gandhiji. So that space we have designed with a lot of elements that are from his childhood. We've not recreated his home, both in Porbandar and Rajkot, but we've taken elements, architectural elements. So you'll see the window, you'll see the door, you will see the Jain miniature painting style. You will see that there are these digital books which are kept. And there is this colorful bioscope right in the center. Ideally, traditionally, the bioscopes are not so big. It is the idea of the bioscope, which Gandhiji also saw when he was a child and he was very fascinated by it. We want to bring the same fascination to the child who sees it now. At the same time, using that as the medium externally. Internally, it is completely modern. So Gandhiji, when he was seeing a traditional bioscope, he was seeing maybe a few images. Now, this child who is understanding Gandhiji's story is looking into a large, colorful bioscope which has been painted by local artists. And when you see within that, you see a digital screen which showcases a film about his childhood to understand very emotively his parents' influences, the other influences, cultural influences around him. मेरी माँ पुतली बाई एक करुणामयी और साध्वी स्त्री थी। वे कठोरतम संकल्पों का निर्वाह करते हुए भी अपने दैनिक कार्यों को खुशी खुशी करती जाती थी। मुझे बायोस्कोप में देखी श्रवण कथा की तस्वीरें आज भी याद हैं। राजा हरिश्चंद्र नाटक ने मेरे हृदय पर गहरा प्रभाव डाला। मेरा जी करता था कि मैं उसे बार There's this wonderful tying up of seeing the images outside the bioscope, inside the bioscope, and also how certain traditional mediums are slowly being transformed into modern digital images for today's generation to kind of find the connect back. The digital book that we have there, it talks about the Harishchandra stories in the way which he would have seen it. So we've used old illustration style, but the medium you see is a gesture-based interactive book, which today's child would be very enthusiastic to go and explore. So that's where we find the connect between the young Mohan and the young child who's going to see it now. Gandhi ji ka jeevan, pravas, ye to do shabdon mein aa sakta hai. Mohan se Mahatma. राजकोट की नदियों के किनारे बैठकर गांधी जी सिगरेट पी रहे हैं कहीं नॉन वेजिटेरियन अन्न का प्राशन कर रहे हैं कहीं उसके इर्द गिर्द रहने वाले मंदिर में जाके प्रार्थना कर रहे हैं कहीं अपने जीवन में निराश होकर वो खुदकशी भी जाना करना चाहते हैं ये सारे जो उनके व्यक्तित्व के पहलू है वो एक ही बात चिल्ला चिल्ला के बताते हैं कि ये मत बोलो कि गांधी जी तुम्हारे हमारे जैसे एक इंसान थे उनमें भी उतने ही गुण और दोष थे जितने आप में और हम में हैं गांधी जी का पूरा जीवन यदि कोई एक चीज बताता है तो वो ये बताता है कि हर इंसान के दिल में हर इंसान के हृदय में कहीं न कहीं परमात्मा है और वो यहाँ से उठकर वहाँ तक आपको ले जा सकता है ये प्रेरणा की दृष्टि से ये जो दालन है इस प्रदर्शनी का ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है ऐसा मैं मानता हूँ Thank you.
I was traveling to Pretoria on a case, comfortably seated in the first class compartment with a valid ticket. The train had stopped at Maritzburg when I noticed a passenger eyeing me suspiciously. Soon the man returned with officials. I was taken aback, wondering what the matter could be, totally unprepared for what was coming next. You, come along. You must go to the van compartment. But I have a first-class ticket. That doesn't matter. I tell you, you must go to the van compartment. I tell you, I insist on traveling in this compartment. If you won't leave, I will have to throw you out. I was left standing, alone, bereft, shivering from the extreme cold and the humiliation. So each one of them had different challenges. So if you talk about, let's say, the Videshi Kapalachi, that is the non-cooperation movement, post which we get to see the exile tunnel. So each of them had their very popular stories. How do you present it in the most, one, new and engaging manner? Secondly, people have gone through 1.5 hours till then. So how do you again give so much information in very little time? So there was time in terms of completion of the museum project, one. On the other hand, the visitor journey is extremely important. So as far as the burning of foreign cloth is concerned, it's a very known subject. So for such a known subject, we wanted, and of course the artist who was involved with us, Prasoon, he also had beautiful ideas. So we collaborated on these ideas. And then we showed that such a small little fire, somebody created such a tornado, epic proportions. And that epic proportions is something that comes on to you if you look at the installation. And the installation also has been hand painted and beautifully crafted to get that feeling. And that also, if you closely observe, flows into the Chauri Chaura very subtly. Not creating a direct connect saying that the burning of foreign cloth resulted into the burning of police station in Chauri Chaura. So that had to be interconnected. Chauri Chaura also is a very gruesome incident that happens. So just before the burning of foreign cloth, Gandhi is also propagating, or after Jallianwala Bagh, he's propagating non-cooperation and ahimsa, and he's toning down people. But this resulted into such an epic fire across the country is what we wanted to show. So he says that people have not really understood what ahimsa is all about, what my concepts are, and people are not really taking it up. And that's the reason he goes into an exile for around 8 years. So how do you show exile? How do you show this journey of an individual going within and trying to contemplate as to what should be the next course, the future for this country? So we wanted to capture an externus movement which is taking this proportion. So you are now a Sahyadri of Gandhi, looking at things and then contemplating. So this transformation in a very short period of time is the most challenging thing that had to be achieved. So from external to the journey internal. And that journey internal is where we are shown that tunnel. And in that tunnel, if you've realized that only one person can walk in, and we wanted that to happen so that they could have time for themselves to realize. And if you see the tunnel goes on gradually decreasing, so it's compacting onto you, it's going inside in you. So that was the connection, that was the challenge that we had, because otherwise they are standalone incidences. People don't realize what is the connection between this and that. So for a museum or an immersive designer, this becomes very important. I think it's a very innovative state-of-the-art technology that has been used. Children of today and the future generations that will come to see this museum, they will be awed and inspired by the technology used. So it's a great achievement, I think.
First reaction, it's awesome. The staff is extremely well trained and they show you and explain to you perfectly well every situation. You have ample time to realize, read, understand and absorb every thought. इसके लिए पूरे दुनिया भर से कलाकार ने उसमें अपना सहयोग दिया है. ग्रीन बिल्डिंग के साथ साथ यहाँ पर्यावरण के हिसाब से इसकी एनर्जी जो है वो पूरे रिन्यूएबल तौर से यूज़ हुई है. आप देखते हैं, देखेंगे अंदर पूरी जो लाइटिंग है ये सोलर पे की हुई है और एसी और बाकी के इक्विपमेंट के लिए हमने बायोगैस का यूज़ किया है. बायोगैस जनरेटर के थ्रू हम इलेक्ट्रिसिटी निर्माण करके वो इलेक्ट्रिसिटी इसको देते हैं. My first reaction in just one word is outstanding. In two words, it is absolutely outstanding. But what I really feel is that this is really a path-breaking experiment here. It's really one of its kind, the first of its kind. And I have not seen anything even halfway comparable to this in any of the museums that I have seen. And I have traveled a lot all over Western Europe, all over Asia actually. I've seen some of the greatest museums of the world, and yes, they are fine, but there is something unique here, and that is the use of the audiovisual technology or the highest quality, and of course the message. And beyond that, what is so special about this place is the grandeur, the feeling that it evokes, and all of that in a very small town in Maharashtra, India, which has never been considered as a world's greatest tourist spot or anything like that before now, but I think it will be from now on. Not only all the industries that Bhav can showcase here, but beyond that, this Gandhi Center is going to be a crown jewel in their achievements here. So yes, very special. Gandhi Research Foundation बहुआयामी गतिविधियों को रचनात्मक अभिगम के माध्यम से सार्थक करती संस्था है. व्यवस्थापन को मूर्त रूप देते हुए गांधी रिसर्च फाउंडेशन 12 विभागों में बटा है. प्रसारण विभाग, जनसंपर्क विभाग, संग्रहालय, ग्रंथालय, अभिलेखागार, शैक्षणिक, गांधी विचार संस्कार परीक्षा, ग्राम समृद्धि, खादी उत्पादन, गांधी साहित्य और खादी विक्री, रखरखाव विभाग आदि. सभी विभाग के करीब 60 से भी ज्यादा कार्यकर्ता एक दूसरे के पूरक बनकर फाउंडेशन के लक्ष्य पूर्ति के लिए कार्यरत है. गांधी रिसर्च फाउंडेशन बहुआयामी गतिविधियों के माध्यम से गांधी जी के जीवन दर्शन, सत्य, अहिंसा, आपसी सहयोग की भावना के आधार पर वैश्विक शांति प्रस्थापित करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है. महज इन गतिविधियों को साकार करने के लिए हम कुछ अलग अलग विभाग के माध्यम से उनका इम्प्लीमेंटेशन भी कर रहे हैं. शिक्षा महत्वपूर्ण अंग रहा. सामाजिक परिवर्तन का असरकारक माध्यम शिक्षा. ये शिक्षा को हमने स्पर्श करते हुए उसमें अभ्यासक्रम विकसित किए. नए कार्यकर्ता निर्माण करने के लिए आवश्यकता है कि शिक्षा एक महत्वपूर्ण अंग साबित हो सकता है, और इसीलिए हमने फाउंडेशन के अंतर्गत दो शिक्षा अभ्यासक्रम की शुरुआत की है. एक एमए गांधीयन थॉट एंड सोशल साइंस जो गुजरात विद्यापीठ गांधी जी ने स्थापित की थी 1920 में, वहाँ से अनुदान प्राप्त किया है, वहाँ से संलग्नता प्राप्त की है. दूसरा अभ्यासक्रम है पीजी डिप्लोमा इन गांधीयन सोशल वर्क. ये अभ्यासक्रम का उद्देश्य ये है कि ग्राम विकास, जो गांधी जी की सर्वोदय की परिभाषा रही, समग्र ग्राम विकास, और वो संतुलित होना चाहिए, इनको साकार करने के लिए गांधी जी के जीवन दर्शन को समझे और वही डेडिकेशन के साथ कार्यकर्ता गांव में कार्य करें, यह आवश्यकता है. क्योंकि गांधी जी ने कहा है कि मैंने जो किया है उनको आधार मानिए, मैंने जो कहा है वो नहीं. पर हमें यह समझने की आवश्यकता है कि गांधी जी ने जो कहा है वही किया है, मतलब उन दोनों में कुछ फर्क नहीं है. तो ये फिलोसोफी के आधार पर हम कार्यकर्ता निर्माण करने का प्रयास में जुड़े हैं. हमारा मकसद कोई एक डिग्री का बढ़ावा देना नहीं है,
पर ये कार्यकर्ता निर्माण करके वो ग्राम समृद्धि साकार करने के प्रयास में जुड़े हैं और इसीलिए फाउंडेशन के अंतर्गत आसपास के 16 गांव को हमने टारगेट किए और ये 16 गांव में लाइवलीहुड, संगठन, शिक्षा और इन माध्यम से एक सामुदायिक संगठन का उत्कृष्ट उदाहरण सर्वोदय तत्वदर्शन के आधार पर हम साकार करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। फाउंडेशन इन्हीं उद्देश्य को साकार करने के लिए अदम्य इच्छा शक्ति रखने वाले ऐसे युवकों को आमंत्रित कर रहे हैं और भविष्य में इन गतिविधियों को बढ़ावा देते हुए हम इनमें डिग्री, डिप्लोमा, रिसर्च की प्रवृत्ति में एमफिल, पीएचडी ये इतने बड़े पैमाने पर फैलाना चाहते हैं कि गांधी जी के उन तत्व दर्शन को आज के समुदाय में हर एक इकाई को हम स्पर्श करके उनको साकार कर सके। GRF promotes the non-violent legacy of Gandhi through various training programs, study and research across the world. We have a long drawn association with a number of international universities as well as national universities. To name a few, we have an association with CETIS University in Mexico, with whom we organize joint program, exchange programs to educate young generation on the methodology of nonviolence. We also have an association with Arizona University in USA, through whom we organize leadership training program for peace, particularly in the sector of agriculture, agricultural business. We also have association with Gujarat Vidyapeeth, the university founded by Gandhi, and North Maharashtra University, through which we organize workshops, training programs and academic studies. Gandhi Research Foundation ka archives ye iska bahut hi mahatvapurna aur ahem hissa hai. Yahan aap dekh rahe hain hum Gandhi ji ke correspondence documents, photographs, उनके वीडियो फिल्म्स, उनकी आवाज़ें और उनके फोटोग्राफ्स, ये सभी को डिजिटाइज़ किया है। डिजिटाइज़ इसलिए है कि आने वाली ये जो ऑनलाइन जनरेशन है, इसके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि उसको अलग अलग फॉर्मेट्स में हम सेव करके रखें। पेपर प्रिजर्वेशन में सबसे पहले आता है डिजिटाइजेशन। डिजिटाइजेशन के बाद में उसका इंडेक्सिंग और वो सब होने के बाद में हम यहाँ पेपर लैब में आने के बाद उसको सबसे पहले डी एसिडिफिकेशन करते हैं। आधा घंटा डी एसिडिफिकेशन होने के बाद, पेपर सूखने के बाद वापस फिर जापनीज टिश्यू पेपर में इसका लैमिनेशन किया जाता है। यहाँ लैमिनेशन होने के बाद उसको स्पेशल बाइंडिंग करके रखा जाता है ताकि अभी ये अगले 200-300 साल के लिए ये प्रिजर्व हो गए ये डॉक्यूमेंट्स। पेपर पुराने जो पेपर होते हैं टियर हो सकते हैं, उसको स्ट्रेंथन किया गया अभी यहाँ। और ये जो फॉर्मेट्स हम कर रहे हैं ये हाई रिजोल्यूशन स्कैनिंग में है और जेपैग है, टीफ है, पीडीएफ है, ये जो पीएनजी, ये जो अलग अलग फॉर्मेट होते हैं इमेज सेविंग के, वो सभी अलग अलग तरीके इस्तेमाल करके हम इसको स्टोर कर रहे हैं। अभी तक आपके मालूमात के लिए हमने 8.5 लाख पेजेस का करस्पॉन्डेंस सेव किया हुआ है और आते सालों में इसमें काफ़ी बढ़ोतरी होने वाली है। आप देख रहे हो डिजिटाइजेशन में ये तो 10 लोगों की टीम अलग है, इसके अलावा वो जो पेपर प्रिजर्वेशन है उसके लिए अलग लोग है, इंडेक्सिंग उसके लिए अलग लोग है, ये तो कंप्यूटर्स वगैरह है, इसके अलावा बुक स्कैनर है, स्पेशली स्कैनर्स है, माइक्रोफिल्मिंग स्कैनर्स है कुछ, इसके अलावा आर्काइवल लैब्स है जिसमें ये पेपर को प्रिजर्वेशन भी करते हैं। 72 टेराबाइट का सर्वर लगाया हुआ है जो आज हमको आते सालों में और इसको डबल कैपेसिटी करना पड़ेगा। तो ये सब आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा काम होते जा रहा है। गांधीयन संस्था में इस टाइप का काम शुरू से, मतलब जैसी संस्था स्थापन हुई उसी समय से हमने इसको एक अहम हिस्सा समझकर काम करना शुरू किया है। एक्चुअली गांधी विचार संस्कार परीक्षा ये जो विभाग है उसमें 2007 से जो ये परीक्षाएं शुरू हुई, स्कूल और महाविद्यालयों के छात्रों में गांधी विचारों का प्रचार प्रसार हो तथा मानवीय मूल्यों का ज़्यादा से ज़्यादा उनमें प्रभाव रहे, इसके लिए इन परीक्षाओं की शुरुआत हुई। एक जिले में 2000 बच्चों से लेकर जो ये एग्ज़ाम शुरुआत हुई,
केवल महाराष्ट्र में नहीं बल्कि भारत के अलग अलग राज्यों में तथा भारत के बाहर भी विभिन्न देशों में हम ये गांधी विचार संस्कार परीक्षाओं का आयोजन कर रहे हैं। अलग अलग विचारधाराएं आज जो देश में हर तरफ फैलती जा रही है उसमें मानवीय मूल्यों को कहीं अनदेखी की जा रही है ऐसा लगता है, मगर केवल मानवीय मूल्यों को ही साथ में नहीं बल्कि हम पर्यावरण और समाज को सोचते हुए इनको बच्चों में प्रसारित करें इसलिए ये परीक्षाएं ली जाती है। केवल पाठशालाओं तक ही हम सीमित नहीं रहे बल्कि कारागृह जो है, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट जेल जो है, सेंट्रल जेल जो है, वहाँ पर भी हमने ये गांधी विचार संस्कार परीक्षाएं आयोजित करना शुरू किया और इसका बहुत अत्यधिक लाभ कैदी बंधुओं को भी हुआ है। इसके साथ साथ मोहन से महात्मा प्रदर्शनियों का आयोजन हम करते हैं, विभिन्न व्याख्यानमालाओं का हम आयोजन करते हैं और इसमें लेकर के जो बच्चे आते हैं और अपनी प्रतिक्रियाएं जब व्यक्त करते हैं तब हमें पता चलता है कि कितना गलत तरीके से इनमें आज ये विचार जो है पनपे हुए हैं। जब ये दूर होते हैं, अच्छे विचारों की शुरुआत उनमें होती है, वो जब गांधी तीर्थ को विजिट करते हैं और अत्यधिक उनमें ये जो भावनाएं हैं बहुत अच्छी तरह से फैलती है और हमें लगता है कि गांधी विचार संस्कार परीक्षाएं इन छोटे छोटे बच्चों में कहानियों से हम शुरुआत करते हैं, उसके बाद गांधी विचारों को हम उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं और आज के समाज के लिए यह गांधी विचार कैसे उपयुक्त है ये हम पदव्युत्तर कक्षा को जो है समझाने की कोशिश इन गांधी विचार परीक्षाओं के द्वारा करते हैं। महात्मा गांधी ने अपने जीवन में खादी पर विशेष ध्यान दिया था। चरखा एवं खादी ने आजादी के संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। गांधी रिसर्च फाउंडेशन ग्राम्य जीवन को प्रभावित करने की दिशा में खादी को नए सिरे से आजीविका का साधन बनाकर युवाओं को और बचत गटों को आत्मनिर्भर बना रहा है। महात्मा गांधी ने गांव के समग्र एवं संतुलित विकास के लिए ग्राम स्वराज की अभिधारणा प्रस्तुत की। उसे साकार करने के लिए फाउंडेशन ने 16 गांवों में कार्य शुरू किया है। ये गांव वरिष्ठ और अनुभवी विशेषज्ञ द्वारा अनेक कार्यक्रमों के माध्यम से स्वाभिमान की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। गांधी तीर्थ देखने के लिए दूर दूर से आगंतुक आते हैं। यहां आधुनिक सुविधा युक्त व्यवस्था उपलब्ध कराई जाती है। ठहरने के लिए आश्रम की व्यवस्था है जहां करीब 100 लोग रह सकते हैं। साथ साथ शुद्ध प्रादेशिक शाकाहारी भोजन भी उपलब्ध कराया जाता है। प्राथमिक रूप से सभी प्रकार की सुविधा जैसे कि कार पार्किंग, हेलीपैड, मेडिकल फैसिलिटी भी उपलब्ध है। गांधी रिसर्च फाउंडेशन का कार्य और खोज गांधी की इस संग्रहालय का उद्देश्य वर्तमान एवं भावी पीढ़ी को संस्कारित करने के लिए उसे गांधी के जीवन, विचार और कार्यों से अवगत कराना है। गांधी तीर्थ आज पूरे देश के लिए ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए सार्थक मानव मूल्यों की स्थापना तथा नैतिक आलोचना को सार्थक करने की राह पर प्रेरणादायी रूप से आगे बढ़ रहा है। गांधी तीर्थ और गांधी जी के विचार हमें आने वाले सदियों तक पहुंचाने का है। उसके लिए सब में पहले तो हमने ये सोचा है कि इसको आज तो ये खड़ा हो गया है पर इसको चलाने के लिए जो एक पैसों की जरूरी है कि उसके बगैर काम तो बनेगा नहीं। हमारी कुटुंब की जो संपत्ति है उसमें का कुछ हिस्सा निकाल कर उससे 10 करोड़ रुपए का एक कॉर्पस फंड बना के वो गांधी रिसर्च फाउंडेशन के लिए रखा जाएगा ताकि उसमें से आने वाला जो भी कुछ ब्याज होगा उससे इसका आगे का कार्यक्रम चलते रहे। साथ में हमारी जो एक कंपनी है, पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, जैन इरिगेशन सिस्टम लिमिटेड, उस कंपनी का जो CSR एक्टिविटी है वो एक्टिविटी के माध्यम से भी गांधी रिसर्च फाउंडेशन को वो कंपनी सपोर्ट करेगी। मेकिंग ऑफ गांधी तीर्थ इस फिल्म द्वारा गांधी रिसर्च फाउंडेशन और गांधी तीर्थ म्यूजियम से परिचित कराने का ये एक अभिनव प्रयास है। हमें आशा है कि दुनिया भर के सारे दर्शक, कार्यकर्ता, शोधार्थी तथा बुद्धिजीवियों को गांधी तीर्थ की मुलाकात से
उसके तत्व दर्शन को समझाने की कोशिश में कारगर सिद्ध होंगे। अहिंसा का नियम तो ये है, जो कुछ भी करो वो अपनी मर्यादा में होना चाहिए, उसमें मूर्छा नहीं होनी चाहिए, अभिमान नहीं होना चाहिए, पूरी पूरी नम्रता होनी चाहिए। मेरी उम्मीद है कि मैं जो आज कर रहा हूँ उसमें ये सब चीज भरी है, न अभिमान है, नम्रता है, मुझको मूर्छा नहीं है, ज्ञान से, शुद्ध ज्ञान से मैं ये काम कर रहा हूँ। तो ईश्वर जैसा चाहता है वही होने वाला है। बाकी तो जो आपको सुशीला बहन सुनाने वाले हैं उसमें से आप जो ले सकते हैं वो ले लेंगे बस। कि गांधी जी ने जो भी कहा वो किसी एक समय के लिए नहीं था, हर समय के लिए वही संदेश है। और जैसे जैसे दुनिया में, जैसे जैसे समाज में आतंकवाद फैलेगा, जैसे जैसे समय बीतने से और असुरक्षितता बढ़ेगी, वो सभी के ऊपर एक स्थायी स्वरूप से कोई इलाज है वो जो गांधी जी ने बताया है। केवल मैं ये नहीं कह रहा हूँ, सभी राष्ट्र दुनिया के, सभी राष्ट्रों के जो अध्यक्ष हैं वो सभी ये कह रहे हैं। और इसलिए एक जो सपना देखा था वो वास्तव में आते हुए बहुत आनंद और समाधान को मैं महसूस करता हूँ। जब सोचता हूँ तो आँखों में आंसू ढल आते हैं और दिमाग चकरा जाता है। ये आंसू काहे के हैं, ये आनंद के हैं, समाधान के। वैष्णव जन तो तेरे कहिए, वैष्णव जन तो